अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेंटिलेटर की ज़रूरत कब पड़ती है और पाकिस्तान में कितनी मशीनें दस्तयाब हैं? कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले ज़्यादातर अफराद के बारे में कहा जाता है कि बगैर किसी पेचीदगी के इनकी सेहत बहाल हो जाती है। ताहम मुतासर अफराद की एक मखसूस शरह तिबी पेचीदगियाँ पाई जाती हैं। ताहाल सामने आने वाले मुशाहदात के मुताबिक इनमें वो अफराद ज़्यादा शामिल है जो 60 साल या इससे ज़्यादा उम्र के हैं, या वो जिनमें पहले से कोई मर्ज पाया जाता है। इस सूरत में मुतासर अफराद को तिबी अमदाद की ज़रूरत पड़ सकती है। कोरोना वायरस के बारे में अभी तक ज़्यादा मालूमात मुयस्सर नहीं है, ताहम ऐसी अलामत जिनको ख़तरनाक करार दिया जा रहा है, इसमें सांस की रवानी में मुश्किलात और निज़ाम तनफ़्फ़ुज़ में इन्फेक्शन शामिल है। मगर क्या ऐसे तमाम अफराद को वेंटिलेटर की ज़रूरत होगी? और क्या कोरोना की सूरत हाल में पाकिस्तान ख़ुसूसन सूबा पंजाब में ये मौजूद तादाद में दस्तयाब हैं? लाहौर की यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर जवेद इकबाल के मुताबिक कोई भी शख्स जिसमें बीमारी शिद्दत इख्तियार कर जाए, सांस ना ले सके, तो इसे वेंटिलेटर पर डालने की ज़रूरत पड़ती है। कोरोना वायरस के मर्ज में मुब्तला मरीज में ये सूरत हाल पैदा हो सकती है, लेकिन वेंटिलेटर पहले ही पाकिस्तान में ज़रूरत से इंतहाई कम तादाद में मैसर है। वेंटिलेटर पाकिस्तान में मकामी तौर पर तैयार नहीं होते और दरआमद करने पड़ते हैं, इसलिए ये महंगे भी हैं। आम हालात में किसी भी हस्पताल में ज़रूरत के मुताबिक वेंटिलेटर के इस्तेमाल को डाला जा सकता है, लेकिन कोरोना वायरस के मुमकिन फैलाव का खदशा एक गैर मामूली सूरत हाल है। आज मैं आपको बताऊंगा वेंटिलेटर क्या है और क्या काम करता है। वेंटिलेटर बुनियादी तौर पर एक ऐसी मशीन है जिसे मसनूई निज़ाम तनफ़्फ़ुज़ कहा जा सकता है। ये इंसान के फेफड़ों में ऑक्सीजन दाखिल करता है और जिस्म से कार्बन डाइऑक्साइड का अखराज करता है। बज़ाते खुद किसी बीमारी का इलाज नहीं, बल्कि किसी इलाज के दौरान इसे इस वक्त इस्तेमाल किया जा सकता है जब मरीज़ को सांस लेने में दुश्वारी हो या वो खुद से सांस ही न ले पाए। इसमें नमूनिया भी शामिल है, जो कि कोरोना की बदतर अलामात में से एक है। हस्पताल में माहिर डॉक्टरों की ज़ेर निगरानी वेंटिलेटर को एक ट्यूब की मदद से मरीज़ के निज़ाम तनफ़्फ़ुज़ से जोड़ दिया जाता है। ज़्यादातर वेंटिलेटर को चलने के लिए बिजली की ज़रूरत होती है, ताहम चंद को बैटरी की मदद से भी चलाया जा सकता है। जैसा कि आप जानते हैं, वेंटिलेटर मुकामी तौर पर पाकिस्तान में तैयार नहीं होते और इन्हें दरआमद करना पड़ता है, इसलिए इनकी कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है। एक आम छोटा सा वेंटिलेटर भी 10 से 15 लाख से शुरू होता है और 50 लाख रुपए मालियत तक जाता है। इनको चलाने के लिए बिजली का खर्च भी इससे अलग है। शायद यही वजह है कि डॉक्टर जवेद इकबाल के मुताबिक पाकिस्तान में पहले ही वेंटिलेटर्स की ज़रूरत। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ पंजाब के कोरोना के हवाले से की जाने वाली तैयारियों पर मुश्तमल किताबचे में दिए गए हालिया अदादो शुमार के मुताबिक लाहौर के सर्विसेज हस्पताल में कैंप आइसोलेशन सेंटर के पास 6 से 8 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। सबसे ज़्यादा गुजरात के अजीज़ भट्टी शहीद टीचिंग हस्पताल में 15 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। इसी तरह बहावलपुर में 7, रावलपिंडी में 6 से 8, उकाड़ा में 8, मियांवाली में 5, रहीम यार खान में 6, जबकि ज़्यादा जगहों पर 1 या 2 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक बखा, जंग, कसूर और लोधरा के अस्पतालों में एक भी वेंटिलेटर मौजूद नहीं है। मंगल की शब अवाम से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इस अमर का एतराफ़ किया है। कोरोना की सूरत हाल में हुकूमत को अंदाज़ा था कि किसी मुमकिन फैलाव की सूरत में इन्हें दीगर सहूलियात के साथ साथ वेंटिलेटर्स की कमी का सामना भी होगा। इनका कहना था कि इस अमर को देखते हुए हुकूमत ने पहले ही चीन से रब्ता कर रखा था। चीन से हासिल की जाने वाली तिबी सहूलियात में वेंटिलेटर्स का हसूल भी शामिल है। नाजरीन, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आए तो हमारा यूट्यूब चैनल उर्दू खबर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अल्लाह हाफिज़।